वालों की तरफ से फाग महीने में दादी का फाग उत्सव मनाया गया। बड़े जोश और शोरों से हम सब महिलाओं ने बहुत आनंद किया इसमें। दादी ऐसी असीम कृपा हम सब पे बनाए रखे, हम हर महीने ऐसा ही फंक्शन करते रहें, यही हमारी दादी से इच्छा है। आज हमने दादी का पाठ किया जो कि हम हर महीने करते हैं पूनम के बाद वाली नवमी पे, और आज स्पेशल फाग का महीना था तो हमने दादी के साथ बहुत होली खेली, हमने अपनी सखियों के साथ होली खेली और बहुत धूमधाम से हमने फाग उत्सव दादी के साथ मनाया। आज हमने आरती करी, उसमें बहुत अच्छी संख्या में हमारे पास महिलाएं थी जिन्होंने सब ने आशीर्वाद लिया दादी का, और ऐसे आशीर्वाद बना रहे। संगीतमय रहा, बहुत संगीतमय रहा, सबने बहुत लुत्फ लिया। फाग के जो गाने होते हैं जो कि औरतों के फेवरेट होते हैं, उस पर जमकर हम लोग नाचे, धूम मचाए। सुनील जी द्वारा पाठ किया गया जो कि हर बार हम लोग उनसे करवाते हैं और काफ़ी आनंद करवाया उन्होंने हम लोगों को। मैं महिला मंडल से सरिता पालीवाल, रेखा भाभी, लेखा। कौन सा रोड है, क्या घटना हुई थी और किस तरीके की परेशानी है? भैया ये आदर्श नगर नसीराबाद रोड है, मुकुंद गार्डन के ठीक सामने सीमेंट की बहुत पुरानी जो पाइपलाइन है पूरे अजमेर को पानी सप्लाई करती है, वो ब्लास्ट हो गई है। ये प्रशासन की ये लापरवाही है। उसके 2 घंटे बाद में प्रशासन पहुंचा है, पानी रुका नहीं है। आसपास में जितनी भी गाड़ियां थी वो लॉसेस हो चुकी है। मेरे यहाँ भी लॉस हुआ है, मेरे यहाँ भी लगभग यूँ मान लीजिए कि 50,000 रुपये का लॉस हो गया, क्योंकि पानी सीधा अंदर आ चुका है, माल बिक चुका है, कई पेपर्स लॉस भी हो गए क्योंकि पानी के साथ में बह भी गए थे। सर, किस तरीके का आइटम था आपकी दुकान में? मेरे पास में फूड भी है, कॉस्मेटिक भी है, सारे प्रोडक्ट हैं। पास में कपड़ों की दुकान में पास में कपड़े वाले की दुकान का भी काफ़ी लॉस हुआ है, उसका भी काफ़ी डैमेज हुआ है। उसको पानी के साथ में उसका तो शटर खुला था तो सारा पानी, माल भी काफ़ी जो नीचे लेवल पे था वो सारा बाहर निकल गया। प्रशासन की बहुत बड़ी लापरवाही। प्रशासन तो खैर लापरवाह है ही है। प्रशासन को टाइम रहता अगर कुछ डिसीजन ले लेती तो काफ़ी कुछ बच सकता था। कल ये देखिए कि रोड भी ब्लॉक भी किया गया, फिर भी मतलब पुलिस खड़ी थी, उसके बाद भी लोग बाग, एक बाइक वाला था वो तो कूद गया उसके अंदर, बच्चा बच गया, पुलिस वाले ने पकड़ के उसको निकाल लिया। लेकिन ये एक तरीके की लापरवाही। काम चल रहा है अभी? ये तो अभी तो काम चल ही रहा है और इट टेक्स टाइम, कितना समय लगेगा पता नहीं, इस वजह से हमें भी परेशानी होगी। वो आपका परिचय? मैं राजेश गांधी, राधे एंटरप्राइजेस। प्रदर्शन किया है और किसको ज्ञापन सौंपना है? जी, आज राजस्थान शिक्षक संघ अम्बेडकर के प्रदेश अध्यक्ष श्री केशव भाई कछावा के प्रदेशव्यापी आह्वान पर आज अजमेर कलेक्टर के मार्फत माननीय महामहिम राष्ट्रपति तथा माननीय प्रधानमंत्री के नाम एक ज्ञापन दिया गया, जिसका मूल विषय अभी 7 फरवरी को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा एक फैसला दिया गया, जिसमें कहा गया कि सरकारी नौकरियों में पदोन्नति में आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है तथा आरक्षण के लिए राज्य सरकार बाध्य नहीं है। उक्त फैसले से संपूर्ण बहुजन समाज में भारी रोष व्याप्त है और असंतोष व्याप्त है। उसी को मद्देनजर रखते हुए आज राजस्थान शिक्षक संघ अम्बेडकर की अजमेर शहर इकाई ने ज्ञापन दिया है और सरकार से, केंद्र सरकार से हमने ये मांग करी है कि उक्त फैसले को पलटने के लिए संसद में तुरंत बिल, जल्द से जल्द बिल लेके आए और उनके अधिकारों की रक्षा की जाए जो वंचित समाज। आपने कई बार ज्ञापन दिया है और आए दिन आरक्षण पर कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से चोट होती है। हमारी ये मांग है आरक्षण से जुड़े सभी मसलों, सभी जो कानून हैं उनको नवी अनुसूची में डालने का कार्य करें। और साथ ही साथ संगठन की ये मांग है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जजों की नियुक्ति जो कोलिजम पद्धति के द्वारा होती है
और उसकी बजाय ना होने उसके ना होने के बजाय मूल संविधान के अनुसार जो न्यायिक आयोग गठित करने की बात थी और उसके द्वारा चयन होने के उपरांत जजों की नियुक्ति की बात थी, वो अमल में लाई जाए। आपका परिचय? मैं दीपक कुमार, अजमेर शहर अध्यक्ष, राजस्थान शिक्षक संघ अम्बेडकर। जी हाँ। किस चीज़ की कार्रवाई है और कहाँ पर की है और किसका गोदाम है ये? चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा दिनांक 17 फरवरी 2020 से लेकर के 29 फरवरी 2020 तक मसाले के जितने भी निर्माता और जितने भी रिटेलर, होलसेलर जो विक्रेताओं को मसाला बना करके पैक करके बेचते हैं, उनके ऊपर एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। और राज्य सरकार के आदेशानुसार आज चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की टीम मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अजमेर के तत्वाधान में और CMHO के आदेशानुसार FSO की टीम से अन्य अभियान चालू किया है, जिसके तहत हमने आज माकड़वाली रोड पर इस फार्म पर जिस पे कि मसाले तैयार किए जाते हैं DM स्पाइसेस पर हमने आज छापा मारा। इसके दौरान यहाँ पर बहुत घटिया क्वालिटी की मसाले पीसे जा रहे हैं, जिनकी कीमत 20 से 30 रुपये किलो की मिर्ची हैं, जिनको कि आम उपभोक्ता को या मानव के खाने के लायक नहीं है। और उनकी क्वांटिटी इतनी ज़्यादा मिली है कि जिसको हमको मौके पर ही नष्ट कराना मजबूरी हो गई थी, क्योंकि उसको पीस करके बेचने की ना तो खाने के लायक है, ना किसी उपभोग के लायक है। वो मशीन भी सीज करी हुई? हाँ, तीनों मशीन जिससे कि मसाले तैयार करते हैं या जॉब वर्क करते हैं, वो लोगों का मसाला लेकर के पीसा जाता है। यहाँ उन तीनों मशीनों को सीज कर दिया। दोनों ही पार्टियों के पास कोई लाइसेंस, फूड लाइसेंस उपलब्ध नहीं था। और दूसरी एक विक्रेता का जिसका माल ये लेकर के जॉब वर्क करते हैं, दिलीप एंड सन्स से दिलीप का माल था, शांतिलाल। जी सर, किसको लेकर प्रदर्शन किया और किसको ज्ञापन सौंपा है? आज हमने ज्ञापन उप मुख्यमंत्री श्री सचिन पायलट साहब को भी सौंपा है। यहाँ पर कलेक्टर महोदय को भी हम ज्ञापन देकर के आए हैं। पूर्व में पिछले सप्ताह भी हम आए थे, कलेक्टर महोदय जी के माध्यम से ज्ञापन प्रेषित करवाए थे। आज भी पूरे राजस्थान के 33 जिलों में ज्ञापन प्रेषित किए गए और सभी जगह से सिर्फ एक ही आवाज़ उठाई गई है कि 6000 अल्प मानदेय में हम कार्य कर रहे हैं। और हमारी मुख्य मांग यही है कि कम से कम न्यूनतम वेतन हमारा इस बजट के अंदर किया जाए, जिससे हम पंचायत सहायकों को राहत मिल सके। पूरे प्रदेश में 27,000 संख्या है हमारी, लेकिन ये सरकार बिल्कुल भी हमारे वादा खिलाफी कर रही है। घोषणा पत्र में कहा था कि हमारी सरकार बनती है हम आपको नियमित करेंगे, लेकिन अभी तक हमारी किसी भी प्रकार से सुनवाई नहीं की है। सिर्फ कमेटियाँ बनी है। कमेटी पिछली सरकार ने भी बनाई थी, इस सरकार ने भी बनाई है और कमेटी के अंदर ही हमारा भविष्य बंद होकर के रह गया है। आपका परिचय? किशोर यादव, कोषाध्यक्ष अजमेर। जी दादा। हाँ दादा, क्या हुआ था? हाँ दादा, मैं दुकान पे था। मेरा नाम लक्ष्मी चंद है और मेरी साइकिल की दुकान है। तो मेरी बहू दवाई लेके ऊपर सो रही थी और शाम को 4 और 6 बजे के बीच में मेरी वाइफ बाज़ार गई हुई थी। ताला लगा के गई थी। चोरों ने ताला तोड़ा और अंदर अलमारी में से सामान निकाला। सोने के 2 कंगन थे, सोने के 3 तोले के, और एक चैन थी, वो लॉकेट था उसके अंदर, और एक मंगलसूत्र और 4 अंगूठियाँ थी सोने की, 2 चांदी की अंगूठियाँ थी और एक मंगलसूत्र था सोने का, और 2 घड़ियाँ थी और छोटा मोटा और सामान ले गया। लगभग कितने का माल होगा दादा? ये कम से कम 5 लाख रुपए का तो होगा और 4000 कैश। कोई CCTV फुटेज अभी तक तो देख रहे हैं। कहाँ पर मकान आपका? मेरा मकान है सरकारी हॉस्पिटल के पीछे, AL 124। रिपोर्ट करा दी आपने? रिपोर्ट करवा दी है। CI साहब खुद आए थे रामगंज थाने में से। CI साहब खुद आए थे। लगभग कितने की राशि होगी? 5-6 लाख की होगी। ठीक है, आपका नाम? लक्ष्मी चंद। हाँ बताइए, आज की मीटिंग का उद्देश्य और इसके संदर्भ में रखी गई। राजस्थान शिक्षक संघ राधाकृष्णन व राधाकृष्णन शिक्षिका सेना के संयुक्त तत्वावधान में आज किशनगढ़ परिक्षेत्र के शिक्षक शिक्षिकाओं की एक बैठक आयोजित करने का कार्य किया है। इसमें किशनगढ़ परिक्षेत्र में निवास कर रहे और कार्यरत
शिक्षक शिक्षिकाओं की किसी प्रकार की कोई समस्या है, किसी प्रकार के कोई रुके हुए कार्य हैं, उनके बाबत जानकारी आज हमने यहाँ पर किशनगढ़ शाखा के माध्यम से लेने का काम किया है। साथ में संगठन की रीति नीति से सब साथियों को अवगत कराने की दृष्टि से यहाँ पर हमने एक वैचारिक गोष्ठी का भी आयोजन किया। साथ में शिक्षक संगठन को किस प्रकार से और अच्छा कार्य करना है, किस प्रकार के कोई कार्यक्रमों में हमारे सुधार की आवश्यकता है या किसी प्रकार के और जो मांगे हैं, अगर उन पर शिक्षक संगठन का ध्यान अभी तक नहीं गया है तो वो भी हमने विचार यहाँ पर आमंत्रित करने का काम किया था। और बहुत खुशी की बात है कि किशनगढ़ परिक्षेत्र से बड़ी संख्या में शिक्षक भाई बहनों ने आज इस बैठक में आकर बैठक को सफल बनाने का काम किया है। विभिन्न विचार और विभिन्न समस्याएं शिक्षक संगठन के सामने रखने का काम किया है। बहुत सारे ऐसे विषय जो राज्य सरकार से संबंधित हैं, उन विषयों पर संगठन का ध्यान आकृष्ट करने का काम किया है। आगामी दिनों में राज्य के मांग पत्र में विषयों को सम्मिलित करके राज्य सरकार के समक्ष रखने का काम होगा। साथ में जो स्थानीय स्तर की समस्याएं, उन स्थानीय स्तर के अधिकारियों के सामने रखकर उनको निराकरण का मांग यहाँ पर की जाएगी। राधाकृष्णन शिक्षिका सेना की शिक्षिका बहनों के साथ में बहुत जुड़ाव यहाँ पर किशनगढ़ परिक्षेत्र में देखने को मिला है। हमारी बहनों ने यहाँ पर हमें आश्वस्त करने का काम किया है कि आगामी दिनों में शिक्षिका सेना की एक बड़ी कार्यकारिणी का निर्माण यहाँ पर करने का हम काम करेंगे। कुल मिलाकर आज की इस बैठक में किशनगढ़ परिक्षेत्र के शिक्षकों के साथ में एक संवाद सेतु की स्थापना राधाकृष्णन शिक्षक संघ ने करने का काम किया है और आगामी दिनों में इस प्रकार की बैठकें और आयोजित की जाएगी। आपका नाम? विजय सोनी, प्रदेश अध्यक्ष, राजस्थान। एक मंच पर आकर एक ऐसे कार्यक्रम में शरीक हुए जिसमें सबका योगदान है। जिन लोगों का नाम मैंने पढ़ा, उसके अलावा भी जिन सब लोगों ने योगदान दिया, मूर्ति का अनावरण हो, पार्टी का कोई कार्यक्रम हो, लेकिन जिस भी योजना को, जिस भी कार्यक्रम को हम सब लोग मिलकर करते हैं, हमेशा वो कार्यक्रम कामयाब होता है। और आज इंदिरा जी को हम लोग याद कर रहे हैं। साथियों, मैं तो बहुत कम उम्र का था जब इंदिरा जी का देहांत हुआ, उनकी हत्या हुई। लेकिन जब वो 1980 में चुनाव चल रहे थे, कांग्रेस सत्ता के बाहर थी, उस समय स्वर्गीय पायलट साहब एयरफोर्स में लड़ाकू विमान चलाते थे और वो पहली बार जब इंदिरा गांधी से मिलने गए और इंदिरा जी को कहा कि मैं स्क्वाड्रन लीडर हूं इंडियन एयरफोर्स में और मुझे चुनाव लड़ना है। उन्होंने पूछा किस बात का चुनाव लड़ना है? उन्होंने कहा लोकसभा का चुनाव लड़ना है। लोकसभा का चुनाव लड़ना है? मासूम भाई, अपने नौजवान घरे की बस की बात नहीं है। और कहा कहां से लड़ना चाहते हो? तो उन्होंने कहा कि देश के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं उनके खिलाफ लड़ना चाहता हूं मैं। चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री। तो उस समय उन्होंने देखा और ये इस बात को समझा कि समय के बदलते बदलते हमें अपनी सोच भी बदलनी पड़ेगी। और उस समय जब कांग्रेस की लहर थी, बहुत से बड़े बड़े नेता शायद कतार में होंगे, उस समय स्वर्गीय संजय गांधी जी ने, इंदिरा गांधी जी ने एक नौजवान व्यक्ति को लोकसभा का चुनाव लड़ने की बात रखी। आप कल्पना करो, आज से 40 साल पहले जब एक नेत्री इस बात को पहचान लेती है, समझ लेती है कि इस व्यक्ति में जज्बा है, हिम्मत कर एक नौकरी छोड़ने के लिए, सरकारी नौकरी छोड़ना आसान बात नहीं है। और आज से 40 साल पहले जिस परिप्रेक्ष्य में मेरे स्वर्गीय पिताजी ने जन्म लिया था, घर में पिता की मौत हो गई, कम जमीन थी, कैसे कैसे खेती कर दूध बेचकर अपने आप को पाला, बहनों की शादी करी और फिर एक अच्छी नौकरी करते वक्त ये हिम्मत रखना कि पूर्व प्रधानमंत्री को जाकर बोलो